पंजाब सरकार की युद्ध नशे विरुद्ध मुहिम के तहत पटियाला रेलवे स्टेशन और आसपास की रेलवे लाइनों पर पुलिस द्वारा बड़े पैमाने पर कासो ऑपरेशन चलाया गया। इस कार्रवाई के नेतृत्व पटियाला के एसएसपी वरुण शर्मा ने खुद किया, जिनके साथ एसपी सिटी पलविंदर सिंह चीमा और डीएसपी सिटी सतनाम सिंह भी मौजूद रहे। इस विशेष सर्च ऑपरेशन के दौरान नशा करने वाले संदिग्ध लोगों की खास तौर पर जांच की गई। एसएसपी वरुण शर्मा ने मीडिया से बातचीत करते हुए क्या बताया, आइए सुनते हैं। देखो जी, मानयोग डीजीपी पंजाब दे बिल्कुल क्लीयर गाइडलाइन ने कि जेड़ा पंजाब सरकार दा बहुत जंगी पद्धर ते युद्ध नशियां विरुद्ध चल रहा है, उहदे च जेड़े नशा सप्लायर ने, पैडलर ने, समगलर्स ने, उन्हां ते सख्त कार्रवाई की जाए। पर जेड़े नशा लैण दे आदी ने उन्हां नूं मरीज या पेशेंट वजों देखिया जाए ते उन्हां नूं डी एडिक्शन ते ओट सेंटरां च दाखिल करा के उन्हां दा प्रॉपर इलाज कराया जाए ताकि वो मुख्य धारा च शामिल हो सकन। अज सारे पंजाब च कासो ऑपरेशन ने जी। पटियाला जिले च भी 25 तो ज़्यादा थावां ते साडियां टीमां कासो ऑपरेशन कर रही हैं ते इत्थे रेलवे स्टेशन के बैक साइड ते मैं ते एसपी सिटी डीएसपी सिटी 1 की टीम ने खुद कासो किया है ते अगे भी ये मुहिम जिहड़ी है जंगी पद्धर ते जारी रहेगी। सर, इंटरस्टेट बॉर्डर जिहड़े हैगे ने उत्थे भी चैकिंग वगैरह वो भी साडा रूटीन फीचर है जी। असी अपने इंटरस्टेट इंटर डिस्ट्रिक्ट नाकाबंदी करके लगातार रिकवरियां करते रहे हैं ते अगे भी मेरी पब्लिक नूं भी ये अपील है कि सेफ पंजाब हैल्पलाइन के नंबर ते नशा बेचण बारे कोई भी सूचना हुंदी वो दित्ती जाए ते नाम ते पछाण गुप्त रख के नशा बेचण वालिਆਂ ਦੇ खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए।